के सपने में जा रहा हूँ। तुम जैसा कहोगे हम वैसा करेंगे। हम वो दिन नहीं भूले थे, हम तो बस तुम्हें सरप्राइज देना चाहते थे नोबिता। नोबिता, मुझे तुम्हारी फिक्र हो रही है, बाहर आ जाओ। नोबिता जल्दी उठो और बाहर आओ, मैं कहता हूँ। नोबिता, आज तुम्हारा बर्थडे है। हाँ? प्यारे नोबिता, हैप्पी बर्थडे।